इधर से भी पीछे से भी उधर भी कर ली, बहुत जबरदस्त। 22 तारीख को से ज्यादा धांधली 22 तारीख को क्या संदल आज तक जाम नहीं कर पाए। 55 गुलदस्ता दिखाते रास्ता। बॉम्बे में कहीं बजाने नहीं मिल रहा है, यहाँ बजाने मिल गया, बहुत बड़ी बात है। क्या बात है, 55 कंपनी है भाई, बात ही अलग है। मेरा कभी देखे ऐसा गोलीबार में कोई नहीं सोचा भी करेगा। चारों तरफ से संदल आ रहे इधर। आ गए बस इधर पे ताज है और आगे चादर है। शेख सैलानी बाबा और वो है शेख जैलानी बाबा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे आप सब लोग? उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज फिर हम लोग कवर करने वाले हैं हमारे शेख सैलानी बाबा दरगाह का उर्स, और जिसमें आज है ना बहुत बड़े संदल आने वाले हैं। पिछला व्लॉग भी हम लोगों ने कवर किए थे जिसमें भी संदल थे। आने वाले दिनों में और भी व्लॉग आने वाले हैं जिसमें संदल है। तो अभी फ़िलहाल में हम लोग हैं दुकान पे, जस्ट अभी नाश्ता हुआ। हमारे अब्बा आए थे, समीरा है, रेहान है। रेहान, क्या संदल कितना बड़ा है? नहीं है, क्या बोल रहा था तू? बहुत बड़ा संदल है। हाँ, बहुत बड़ा संदल है। तो बस अभी ना चाय पियेंगे और 9 बज चुके हैं। जिम्मेदारी थी काम करने की, तो हम लोग दुकान पे पहले टाइम दिए क्योंकि रोजी रोटी हमारी यही है। तो इसीलिए अभी यहाँ से बंद करके जाएंगे, हमारे एरिया का माहौल दिखाएंगे, लोगों का प्यार दिखाएंगे। लास्ट व्लॉग में इतनी मोहब्बत मिली थी ना, आपको आगे कंटिन्यू करेंगे। चलते दुकान बंद। माशाल्लाह शुरुआत देखो। अभी हम लोग गोलीबार नाके से मतलब बहुत दूर है और यहाँ से ना संदल निकल रहा है रथ में। लास्ट व्लॉग में भी बताया मैंने, रथ में निकलता है। ठीक है, अभी आगे जाके देखेंगे। और आगे बड़े बड़े संदल आज बहुत है। एक चादर, ये दूसरी चादर और ये संदल है। गोलीबार नाके तक है का आदर्श का ही है ना। और आगे कौन सा संदल हो? आगे कौन सा संदल हो? गोलीबार 55। मतलब ना बड़े बड़े संदल आज देखने को मिल रहे हैं अपने को। एक ये है, एक देखो अभी अपन उधर जाएंगे और उधर से गोलीबार नाके तक जाएंगे, वहाँ पे सबसे बड़ा संदल है। माशाल्लाह देखो, इधर पे ताज है और आगे चादर है। भाई लोग की मेहनत। ये है 55 कंपनी। कोई अपने को तो ये नाम ही नहीं समझ में आते, कंपनी वगैरह अपने को नहीं समझ में आती। कोई ग्रुप कमेटी है तो बात अलग है। पीछे देखे वो सब ट्रेलर था। अभी मेन जो बड़े बड़े संदल है और यहाँ की रौनक है ना गोलीबार की, वो देखने वाले अपन। और क्राउड देखना चाहिए और लोगों से हमारी मोहब्बत लोगों से सब देखने मिलेगा। इसीलिए इतनी मेहनत करके अपन दुकान बंद करके आए। माशाल्लाह ये संदल है, एक सांता क्रूज का है ना, ये सांता क्रूज। और इधर पे क्राउड देखो, क्राउड
स्टेशन का है और ये 5वें रोड का है। ये स्टेशन का है, ये 5वें रोड का है। एक ये चादर है माशाल्लाह, देखो बहुत ज़बरदस्त और बहुत अच्छी चादर है। ये सब है ना एक ही स्टेशन वाली चादर है। अपन को बाकी अभी दिखाता हूँ मैं। देखो इधर पे आने के बाद है ना सब क्राउड इंजॉय करता है, उसके बाद में अंदर चादर लेके जाते हैं क्योंकि मेन रास्ता यही है। ज़बरदस्त माहौल है। अभी देखो मैं आपको पूरा बताता हूँ। यहाँ पे 2 संदल है, ठीक है, जो अभी जाएंगे अंदर और पीछे से ना 2 संदल आ रहे हैं और भी संदल है ना अंदर अभी है। अब उन गली में जाएंगे ना पूरी गली जाम है, तो मतलब माशाल्लाह अपन बोल सकते हैं सिर्फ 4 संदल ही है और भी सारे संदल है। थैंक यू भाई। पूरे रास्ते जाम हो गए, क्या बोलते हैं, पूरे रास्ते से भाई लोग से गुजारिश है नारों का जवाब बुलंद इधर से भी पीछे से भी उधर भी गली बहुत जबरदस्त। चला अभी खाजा के दीवाने दोनों हाथ ऊपर करने का, हाथ ऊपर। आ गए, फॉलो किया ना, आ गया। बस अभी 10 मिनट है, फिर बंद हो जाएगा।
भाई क्या एक्सपीरियंस है हमारे गोलीबार का? खतरनाक वाला है ना? कभी देखे ऐसा गोलीबार में कोई ना सोचा भी नहीं रहेगा। हाँ, कोई सोचा भी नहीं रहेगा कि गोलीबार में भी इतने कमाल से चल रहे। हाँ भाई, शेख साहब नाम ही काफी है। हाँ शाह, बहुत अच्छे लोग आ रहे हैं। बहुत शुक्रिया। क्या शाहनवाज भाई, चारों तरफ से संदल आ रहे। खतरनाक वाला है भाई। इधर ये दो संदल, अंदर गली में गए क्या नहीं तुम अभी तक? लोगों की मोहब्बत है क्या नहीं अपने लिए? पाँच मिनट है, 5 मिनट। थक गए, एनर्जी खत्म। यार 55 पावर की एनर्जी खत्म हो गई भाई, ऐसा कैसा चलेगा? खत्म, एनर्जी खत्म। क्या बोलते भाई, क्या एनर्जी खत्म क्या बची? एनर्जी खत्म नहीं होती, एनर्जी ना। चलो भाई, बस हो गए। अभी ये डीजे खत्म हुआ है, अभी पूरे संदन बाकी है गली में। क्या बोले? कुट्टी दादा। हाट के अल्लाह अकबर भाई, कान को सुकून मिलता है, थोड़ा बंद होता है। क्या बोलते हैं? पोस्टर वाला बैनर नहीं लगाते, तुम्हारा कुछ क्या नाम है तुम्हारा? अफवान। कहाँ से आए तुम, कौन से एरिया के? हाँ, शिवनेरी ये बिल्डिंग से ना, इधर पे। हाँ चल, 10 रुपया लगेगा वीडियो में आने का। थक गए भाई, अभी एनर्जी डाउन हो गई। चलो अभी देखो, ये जो दूसरे संदल आए ना, वो गली से उन लोगों के पटाखे हैं, ठीक है। अब हम लोग भी आना चाहिए। आ गए भाई, क्या चाहिए? यार कम से कम 4-5 हजार लोग हैं, पूरे रास्ते जाम हो गए। दूसरे संदल को आगे आने का मौका ही नहीं मिल रहा है। क्या बोलते भाई 22 तारीख की नियाज के बारे में? 22 तारीख को इससे ज्यादा धांधली ना, इससे ज्यादा धांधली 22 तारीख को। और ये अरे क्या संदल आज तक जाम नहीं कर पाए, 55 दिखाते रास्ता। ये था बदमाश, ये पुणे वाला साउंड है ना, कहाँ गया हो? वडाला मतलब मुंबई का ही है ना? ऑपरेटर कौन है? ऑपरेटर है तो अयान भाई हमारे। कहाँ है भाई ऑपरेटर? क्या है? बहुत रावस डायलॉग दिए। कहाँ है? वालेकुम। बहुत रावस डायलॉग दिया। और दूसरे भाई कौन थे? वो ब्लैक टी शर्ट वाले, ओ हसनैन भाई। बहुत डायलॉग बहुत भारी दिए भाई तुमने। डायलॉग बहुत भारी दिए भाई तुमने।
चलो सही है बात। बाल करा लो भाई, थोड़ा फिल्टर से गोरा कर दे। क्या बोलते हैं, गोलीबार का एक्सपीरियंस कैसा था? अरे एक नंबर भाई, हर साल आते भाई, माशाल्लाह। भाई लोग की मोहब्बत है ना भाई, हर साल बुलाते हैं अयान भाई की। चलो ठीक है भाई, माशाल्लाह, नजर ना लगे। बाकी अनली का नहीं। अरे धांधल भाई, बॉम्बे में कहीं बजाने नहीं मिल रहा है, यहाँ बजाने मिल गया, बहुत बड़ी बात है। क्या बात है। 55 कंपनी है भाई, बात ही अलग है 55। हमारे एरिया का मस्जिद ग्राउंड, ठीक है। अभी सब संदल यहाँ पे रुके, एक एक संदल जाके पेश होंगे। ये जो 5 रोड का संदल था ना, उसकी चादर इधर आ गई है, ठीक है। बस बस भाई, तुम्हारा 55 कंपनी वायरल हो गया अभी, ठीक है। चलो हाँ है ना। चलो अभी अपन जाएंगे ज़ियारत करने के लिए। देखो यहाँ पे एक संदल है और एक ये संदल है, तो अभी जाने का ज़ियारत करने इंशाल्लाह। ये कहा, अच्छा ये 5 रोड वाला ही है ना पूरा? ठीक ठीक। कितने दिन से तुम मेरे को मैसेज कर रहे? 2 दिन भाई, 2 दिन से भाई मैसेज कर रहे क्या? बस हमारे 55 कंपनी का संदल लेना आ गए भाई, तुम्हारी मोहब्बत थी, ठीक है। अपने एरिया का है तो यार अपन नहीं आएंगे कैसा चलेगा, जरूरी है ना अपने। हाँ शाहनवाज भाई यार हमारे मेहमान है, और भाई ने बहुत मेहनत की है, शुरू से बनाया ना आप लोग का वीडियो। चलो ठीक है भाई, दुआ करना इंशाल्लाह ना अपन किसी दिन, इंशाल्लाह ना किसी दिन अपन गोलीबार का नाम है ना अच्छी लाइन में डालेंगे। 55 कंपनी, ओनली 55 कंपनी। चलो जज़ाकल्लाह। ये ओरिजिनल हैशटैग 55 कंपनी। हाँ 55 कंपनी है क्या? ये बात तो है भाई, कम से कम है ना दरगाह। संदल देख के क्या लगता है, कौन फेक? नहीं नहीं, ये तो भाई वाकई में बहुत पूरे संदल हुए, आज ही रोड जाम हुआ है भाई। 55 कंपनी का इतिहास है, 5 रोड हैशटैग 55 कंपनी। और साथ में 50 बाकी 55 कंपनी के नाम से ना कम से कम 5-6 संदल। सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसा लगा हमारे गोलीबार का आस्ताना? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। कल दावत दिया था और हमारे हजरत आए, अच्छा माहौल था ना। सिलानी जिलानी बाबा की ज़ियारत किए। चलो अभी हम लोग भी जाएंगे ज़ियारत करने, आने के लिए शुक्रिया। हम लोग का भी तेरा दिखाते बच्चे आ गए 10 रुपये तो एक एक जन। चलो चलो अंदर जाएंगे, अभी संदल पेश होने वाला। माशाल्लाह ये है शेख सैलानी बाबा और वो है शेख जैलानी बाबा। आप लोग भी अपनी दुआएं जायज़ तमन्नाएं मुरादें कर सकते हैं। दिख रहे छोटे छोटे बच्चे लोग, ये सब छोटे छोटे बच्चे लोग ने संदल आए थे। माशाल्लाह देखा कितनी खुशी हुई अपने को देख के। 5th रोड का था वो, बड़ा वाला संदल अलग है, छोटा वाला संदल अलग है। ये सब ऐसे छोटे छोटे प्यारे प्यारे बच्चे लोग ने लेके आए, ठीक है। मोहब्बत माशाल्लाह नज़र ना लगे। अभी बड़ी चादर आ रही है और दूसरा संदल है माशाल्लाह। ये दूसरा संदल था, वो 2 ताज, फिर ये चादर, ठीक है। एक चादर उधर है, एक चादर इधर है, और उसके पीछे फिर नियाज़ है माशाल्लाह। इसी देखो कितनी दिन भर में चादरें आती है, देखो माशाल्लाह। चाहने वाले बहुत है हमारे सिलानी जिलानी बाबा सरकार के। क्या शौक है, देखो ID कार्ड दिखाते दिखाते चादर पेश करेंगे। हमारे हजरत को भी बुला लिया, साथ में शाहनवाज भाई, हमारे भाई को हम लोग पूरी भाई नाराज नहीं होके जाना चाहिए। अभी चादर आएगी फूलों की, माशाल्लाह। चादर देखो कितनी बड़ी है माशाल्लाह। माशाल्लाह नजर ना लगे। अभी दूसरी चादर, अल्लाह मसल्लल्लाहु अभी ताज पेश होगा। आप लोग भी अपनी जायज़ तमन्नाएं दुआएं मांग सकते हैं। एक दूसरे के कंधे पे हाथ रख दो, तुम लोग पकड़ो।
आप लोग के इंतज़ाम की वजह से इतना अच्छा हो जाता है सब, माशाल्लाह। सरकार का करम है भाई, अपना भी इंतजाम नहीं है, सब सरकार का। नहीं माशाल्लाह, लेकिन बहुत अच्छे से हो रहा है। माशाल्लाह हो गया संदल पेश। ये संदल के साथ देखो एक ये आया है, एक उस तरफ आया है, और अभी जो दूसरा संदल आ रहा है ना, जो 4th रोड का है, उनके साथ भी माशाल्लाह देखो ये सब चीज़ आई है फूलों की। बहुत अच्छा लगता है जब इस तरीके से संदल आते हैं, चीज़ें होती है। हम लोगों ने अपने इधर का जो आदर्श का संदल था वो पेश किए, अब ये 4th रोड का संदल आएगा। तुम रहने वाले किधर के, पहले वो बताओ। अब्बा के घर से निकलता। अच्छा, ये इस अब्बा के इधर। मखदूम का भी 2 निकलता है, एक अच्छा। पाँचों रोड से और एक अपने घर तो से। मोहब्बत है भाई। चलो याद रखो दुआ की दरखास्त। चलो नया आस्ताने पे मस्ती नहीं जरा सी भी। चलो शाहनवाज भाई क्या बोलते, फिर कैसा लगा हमारे एरिया की संदल रौनक कैसी थी? भाई अल्हम्दुलिल्लाह, मैं फर्स्ट टाइम एक्चुअली गोली बार तो मैं बहुत बार आया हूँ। हाँ। यहाँ पे मेरा एक हिसाब से ससुराल है। हाँ। लेकिन मुझे मालूम भी नहीं था कि यहाँ पे 2 अल्लाह के वली, वो भी बहुत पाए के बुजुर्ग आराम फरमा रहे हैं। कम से कम 650 साल पुराना आस्थाना है ये। जी जी। हाँ तो 650-700 साल पुराना है। मैंने हाँ, मतलब वही 650 लगभग 700 साल है पुराना। तो माशाल्लाह यहाँ का जो माहौल देखा ना भाई, माशाल्लाह काफ़ी अच्छा माहौल था और लोगों का हुजूम था भाई, और मोहब्बत थी ना, ऐसा नहीं कि एक दूसरे का नफरत, सब। जितने हाँ भी कौम के लोग थे सब मिलजुल के, सो ये उर्स मुबारक और संदल मुबारक को तो बहुत एहतराम के हाँ, साथ और मेन किया। यहाँ पे कैसा है मालूम है, किए। यहाँ पे पॉलिटिक्स से लेके हर कोई है ना एक दूसरे को सपोर्ट करता है, जिससे संदल इतने कामयाब होते हैं, जी जी बिल्कुल, है ना। चलो बहुत ठीक अच्छा है, लगा भाई। चलो ठीक है। तो बस ये थे हमारे शाहनवाज भाई जिन्होंने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया है। तो अपन आज की ये वीडियो को यहीं एंड करेंगे, मिलेंगे इंशाल्लाह। तुम आज की वीडियो में भी आ गए। पक्का पक्का। तो बस अभी ये वीडियो को अपन यहीं एंड करेंगे, मिलेंगे ऐसी इंटरेस्टिंग अगले ब्लॉग में। और आप सभी को दावत है 22 तारीख के दिन शाहनवाज भाई, हाँ जी 22 तारीख 22 तारीख के दिन जरूर आना है। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़।